लिटरली हल होइके आसी गाड़ी ते गाड़ीर अवस्था किसी एमती देखा लगुनि गाइज हम कि लगुच ट्रैक्टर भिड़ा हो पार गाइज गाड़ीर हालत देख पार्थो पूरा पूरा कादुओ भाई भाई ओ टैगलाइन कोन ग्रुप रो माफिया इनसाइड राइट तो हमें सेमती समथिंग रिलेटेड कोइ क्वालिटी जीवा ना सो माफिया इनसाइड रे हम ओडिसा रे माफिया इनसाइड कोठी जाडा को डिटेलिंग माफिया अछि ओ ओए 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 Hey, welcome back to Fatbiker vlogs. Was so interesting content and मैं यहाँ शूट करछि कहीं फॉर्च्यूनर जाउछि ऑफ-रोडिंग रे एंड एमिटी ऑफ-रोडिंग हेछि आ तगड़ा ऑफ-रोडिंग कर जाउछि एंड ड्राइवर सीट रे अछि रेस मोटर ब्लॉग माफिया गैरेज जीटा ओनर अछंती एंड हम काजी प्लान कोन भाई आज हम जिबा ऑफ-रोडिंग एक्सट्रीम ऑफ-रोडिंग हां एक्सट्रीम ऑफ-रोडिंग चलो एंड लोकेशन द सीक्रेट अछि कहि हबनी को लोकेशन हमरो हां पिलर नल पड़ाइस So guys, off-roading start हे गलानी and हम एडी अछि बांका ग्रुप हम नुवा ब्लॉग रे बांके आसियो नो ब्लॉग रे ऐसे ब्लॉग त केबे आसे हम कहि परबे तीनटा ब्लॉग होय चलेनी ब्लॉग आज इवनिंग रे आसियो पिले माने इंस्टाग्राम को भाई न्यू चैनल काई लिंक ही दियो सो गाइस लोकेशन पहुंची गलुनी एंड ऑफ-रोडिंग स्टार्ट होउछ हम देखौची एंड डीटा कैमरा यूज कराउची भीतर रिएक्शन शो कराउची आईफोन एंड मोबाइल गोप्रो शो करबी एंड बहुत कादो है गाइस लास्ट नाइट बहुत जोर वर्षा हेतिला हम देखौची ऑफ-रोडिंग तमको हैला सो गाइस एटा पूरा स्लस है के अछि ए जगह ऑफ-रोडिंग हवा जाउची तो से पूरा पछ जाय आराम से करके आछछन एंड 1 ओ ओ हो ओ हो गाइस हम देखा हम जाननी बट देखो विंडशील्ड रे आसी कादू अछि पड़ी छी एंड डिपर साइड ग्लास रे भी ओ गाइस आज फॉर्च्यूनर फुल पोटेंशियल निकाल माने बाहर करा जाउची हैला माने 4x2 गाड़ी रे हम कोन एक्सपेरिमेंट करछे एक्सपीरियंस नहीं 4x2 चलाउन एंड गाड़ी ये क्या है भाई गाड़ी कौन है जी ब्रो गाइस वो गाड़ी देखो चा ही गला पूरा चा ही गला एंड ड्राइवर देखो देखा करे जाऊँ बाहर दे आस बाहर दे एंड एबे भी तांको मन भल लानी आउरी करे इच्छा तांकर अछि सो गाइस कमिंग टू लेवल 4 एंड गाइस एडी बहुत बड़ सा गोटे एटा कोन कोन देखो पूरा कादो है के अछि एट हो एंड गाइस एट देखिए 4x2 रे बाहर उची स्टक है चला एंड रेस भाई आनु चंदी भाउजी 90% अछि भारी बनी भाई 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 ओ हो भाई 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 4x2 भाई देखिए तो ब्लॉग भाई मेरी 4x2 रो ऑफ-रोडिंग ओ भाई गाइस लिटरली ना गाय लिटरली हल होइके आसी गाड़ी ते आज तो भाई आज तो फॉर्च्यूनर बनानी गली भाई फॉर्च्यूनर बाप है सबका बाप है मैटर नहीं करता 4 व्हीलर या फिर 2 व्हीलर स्टे ओ बंकाई भाई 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 लेवल 5 एंड बहुत लॉन्गेस्ट अच्छी माने सेठू ए पर्यंत गाड़ी रही चांस बहुत अच्छी से कॉन्फिडेंस हो गले बट ओवर कॉन्फिडेंस स्किल्स मु जानी आसपार कि नहीं भाई लगुच आसपार ये 4x2 आसपार ना मतलब लगुन कहीं आसपार डिपेंड करे ड्राइविंग स्किल्स डिपेंड करे ना देखिए कौन कर लगुन गाइज हम कि नहीं लगुच ट्रैक्टर भिड़ा हो पार गाइज कौन कर ओके
मोमेंटम में आसे पड़ो। ओके गाड़ी स्किड कलानी। ओ ओए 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 गाइस कौन थार फिका है थी फॉर्च्यूनर करे थार फिका है गला। कैसा लगा? थार फिका है गला यार, कैसा लगा भाई? सत्तरे तुम शूट कोची कारा थारा रूबी कोन ये वीडियो ये होची हम ओडिसा रो विन डीजे। तो गाड़ी एमती मन तळ भी पूरा कादो होई छी। डेफिनेटली पूरा कादो होई माने आकु पूरा भल से पूरा जो कोन ताको प्रेशर वाश दकर ना फोम फोम भल से पूरा। गाइस तो कोडी भलो जगह कोडी अछि? मो आमे हमर टैगलाइन कोन ग्रुप रो माफिया इनसाइड राइट। तो आमे सेमती समथिंग रिलेटेड कोइ क्वालिटी जीवा ना। सो माफिया इनसाइड रे हम ओडिसा रे माफिया इनसाइड कोडी जाडा कोन डिटेलिंग माफिया अछि। डिटेलिंग माफिया नो बोलछ ना सौरभ भाई कोडी। अरे नियरेस्ट अछि चलो सेडी चलो सेडी गाड़ी वाश गाइस डिटेलिंग माफिया कोड अछि कोन आउडी कादो गाई आइडी त हळ हे गेला ना केते कादो करिवो। सो गाइस प्लान है हम डिटेलिंग माफिया जिया पे देखा जो सी केते भल से वाश कर पाउछ ना हम एते कादो करी गाड़ी भल से करबे। देखा जो ता होची आयुष रो फॉर्च्यूनर जंती देखि परथु मु आधरे पूरा प्रॉपर्ली ऑफ रोडिंग करची आउ गाड़ी रो अवस्था किछि एमती देखा होची पछर जोरदार रहै छै भाई। ये देखो खळ हे गया तो एटा को एबे हमें ये करिया वाशिंग पे दबा देन वाशिंग पर देखिया रिजल्ट लुक आ रिजल्ट केमती का आछे आयुष मोर केते हस आछे केते दुख आछे। ठीक अछि तो चल आको भीतर एबे लगे देन देखिया बिफोर एंड आफ्टर। तो अबे इंजन टा देखिया इंजन भीतर किछि हे नी हे जी जी पानी वाश कर दे जा करियो। Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots all straight. तो गाइस फाइनली बहुत दिन पर गाड़ीटा पूरा क्लीन लगुची एंड गाइस ओपी है यार बढ़िया है गाइस। एंड बिफोर रिजल्ट देख पार्थु एंड आफ्टर रिजल्ट गाड़ी के हेतला लागुनी मोर सेरामिक कोटिंग हिची बाबा ऑसम यार ऑसम पूरा बढ़िया करछ। भाई टिन्यून मो घंटे आगे आसली गाड़ी अवस्था ना वैक्यूम क्लीन एंड गाड़ी जो अवस्था था भाभी पानी हो लुक बिफोर केमी थिला गाड़ी बहुत खतरनाक थिला मुई करतो यही करतो प्राउड टू एंड एडी पूरा लगनी डिटेलिंग हिची गाइस बड़ा लग रहा हमने गाड़ी रखिया दरकार बट आमे तो पूरा ट्रूली ऑफ रोड लवर्स तो हमने गाड़ी रही पारे नहीं एंड गाड़ी भीतर पूरा वैक्यूम बहुत बढ़िया 600 रुपीज बहुत बढ़िया इंटीरियर माने हाईली रेकमेंडेड डेफिनेटली आम भी सब ये आसबू गाड़ी वाशिंग सहित अलग जिन बहुत भल अच्छे आम भाई पेंसिल तो क्लीन कर ना गाड़ी वाशिंग सहित एनवायरनमेंट भल अच्छे। हाँ गोटे यहाँ गोटे बढ़िया लगे बहुत माने गाड़ी वाश सहित गोटे बढ़िया से गोटे क्लिक भी कर फोटो डेफिनेटली। तो कहीं लगुच टायर पॉलिश थोड़ा मेनली कम साइन करने हुए ना। सो गाइस अब ब्लॉग एंड करबा एंड हाई रिकमेंड अछि डिटेलिंग माफिया एंड प्राइस बहुत ही कम अछि गाइस। सो आज रो ब्लॉग तो केन लागला कमेंट करो एंड मु ट्राई करबे कि रेगुलर ब्लॉग अपलोड करिया पई बहुत ही गैप हे हम जानो छे कोन गाइस इंटर्नशिप करछ तो टाइम टपक तो पड़िबो ही। सो देखा नेक्स्ट इंटरेस्टिंग कंटेंट नेक्स्ट इंटरेस्टिंग ब्लॉग रे एंड ऑल फैटबैकर अनफिल्टर सब्सक्राइब करछ कि नहीं तो तळे अच्छी डिस्क्रिप्शन में लिंक न्यू वीडियो रो लाइक देख एंड सब्सक्राइब कर कहीं से वीडियो कंटिन्यू होची एंड ये चैनल टिके कमी होची एंड नेक्स्ट वीडियो तो पड़ियो जहाँ जाउची हमर XV500 ब्लॉग रो एंड XV500 मु क्वेश्चन कहली
ତ ଜାଣି ଦେଇଥା କ'ଣ ଅଛି ପ୍ଲାନ୍ ସୋ ଅର୍ଡର ଅଛି I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise, cause I want it better.